एक गांव में एक बहुत ही शरारती बिल्ली रहती थी। वह रोज किसी न किसी के घर में घुसकर दूध चुरा लेती और फिर चुपचाप भाग जाती। एक दिन उसने सोचा कि आज सबसे बड़े घर से दूध चुराऊंगी। जैसे ही वह अंदर घुसी, मालिक ने उसे देख लिया और पकड़ लिया। बिल्ली डर गई और माफी मांगने लगी। मालिक ने उसे छोड़ते हुए कहा, शरारत छोड़ दो, नहीं तो एक दिन मुसीबत में पड़ जाओगी। उस दिन के बाद बिल्ली ने चोरी करना छोड़ दिया और सबके साथ अच्छे से रहने लगी। अब गांव के लोग भी उसे प्यार से खिलाने लगे और वो सबकी प्यारी बन गई। बिल्ली ने भी वादा किया कि वो हमेशा अच्छे काम करेगी। इस तरह उसकी शरारतें खत्म होकर वह समझदार बन गई।